अस्सलाम वालेकुम एवरीवन. टुडे आई एम गोइंग टू स्टार्ट फ्रॉम वेयर आई लेफ्ट इन द प्रीवियस लेक्चर. आई वाज टीचिंग यू अबाउट राइबोसोम्स, बट आई वाज देन गिविंग यू अ ओवरव्यू ऑफ प्रोटीन सिंथेसिस है. तो आई थॉट टू मेक अ फ्लो चार्ट टू टेल यू हाउ द मैसेज इज कन्वर्टेड इनटू प्रोटीन्स. बेसिकली द मैसेज इज इन डीएनए. And DNA presence in chromosomes inside the nucleus. This message is converted into messenger RNA, and that process is called as transcription. ठीक है, बेशक आप याद ना रखें, but the message is transcribed in this way from DNA to messenger RNA. As the name shows, it carries message. तो इस message को read कौन करता है? इस message को ribosomes read करती हैं in this way. Messenger RNA को ribosomes read कर रही है message, and this message is read, and according to the message, transfer RNA brings amino acids. ठीक है, message read करते जाते हैं और transfer RNA amino acids लाते जाती हैं और एक chain बनती जाती है, and that chain is यहाँ पे तो protein लिख दिया ना, basically that is a polypeptide chain, and that polypeptide chain has to be folded yet. यानी एक चेन है, एंड दैट चेन इज देन थ्री डायमेंशनली फोल्डेड एंड इट बिकम्स प्रोटीन. ठीक है, अच्छा आई टोल्ड यू कि डीएनए से जब मैसेंजर आरएनए बना तो ट्रांसक्रिप्शन उसको कहा, बट मैसेंजर आरएनए से जब पॉलीपेप्टाइड चेन बनी तो इस प्रोसेस को कहते हैं ट्रांसलेशन. ठीक है, नाउ तो ये जो थ्री डायमेंशनल फोल्डिंग है, इट इज हैपनिंग इन rough endoplasmic reticulum mostly, and final packaging जो हो रही है वो Golgi complex में हो रही है. हमने पढ़ना है अभी कि Golgi complex में क्या होता है. So girls, these are the bad consequences of recording lecture late. ठीक है, पीछे की आवाज, थोड़ा सा मैं जल्दी कर लेती. खैर, आज हमारी क्लास लेट थी तो I'm recording late. तो चलें, दिस इज ऑल अबाउट प्रोटीन सिंथेसिस. ये आपको आइडिया होना चाहिए. एंड नाउ बिफोर टीचिंग दिस, आई वांट टू टीच यू दिस, बिकॉज बार बार जिक्र आता है व्हाट इज प्रोकैरियोटिक सेल और यूकैरियोटिक सेल. तो आपको पता होना चाहिए कि क्या है. इट्स अ ग्रीक वर्ड, बोथ ऑफ देम आर ग्रीक वर्ड. प्रोकैरियोटिक मीन्स, प्रो मीन्स बिफोर, एंड कैरियोट मीन्स न्यूक्लियस, which means before nucleus formation. This is what is major point about prokaryotic cell, ke nucleus bana hua nahi hai, proper nucleus nahi hai. Theek hai, they have no nucleus and their chromosome consists of only DNA. Proper chromosome nahi hai, sirf DNA hai which is floating in the center, aur us region ko kehte hain jo center mein jahan par DNA float kar raha hai, ye wala usko kehte hain nucleoid region. This is a general bacterial cell where the DNA is floating in the center, or इसको कहते हैं nucleoid. तो इसमें proper chromosomes नहीं है, just DNA float कर रहा है. ठीक है, while a eukaryotic cell is a cell where U means true and karyote means nucleus. So it has a true nucleus formed and it has a prominent nucleus bounded by a nuclear envelope. Let me just show you. I've shown it to you before. ये प्रॉपर न्यूक्लियस है विद द न्यूक्लियर मेम्ब्रेन. ठीक है, तो ये यूकैरियोटिक सेल इज प्रेजेंट इन किंगडम प्लांटी, इट इज आल्सो प्रेजेंट इन किंगडम एनिमेलिया और किंगडम प्रोटिस्टा. ठीक है, हमने अभी नहीं पढ़ा, लेकिन हम अक्सर फोर्थ चैप्टर से पहले थ्री चैप्टर पढ़ा हुआ, थर्ड चैप्टर पढ़ा हुआ होता है, जिसमें किंगडम प्रोटिस्टा में आप अमीबा, पैरामीशियम, यूग्लिना, एलजी वगैरह को कंसिडर कर लें, और किंगडम फंजाई में भी न्यूक्लियस होते हैं. ऑल किंगडम्स आर मेड अप ऑफ यूकैरियोटिक सेल्स, व्हाइल किंगडम मोनेरा व्हिच इज ऑफ बैक्टीरिया इज मेड अप ऑफ प्रोकैरियोटिक सेल्स. सिर्फ एक किंगडम है, किंगडम मोनेरा, जो कि प्रोकैरियोटिक सेल से बनी हुई है, एंड किंगडम मोनेरा इंक्लूड्स ऑल काइंड ऑफ बैक्टीरिया एंड साइनोबैक्टीरिया. ये हम पढ़ेंगे. सो द
Third point is that prokaryotic cells does not have a membrane-bounded organelles. In koi mitochondria, Golgi bodies, endoplasmic reticulum, kuch bhi nahi hota, membrane-bounded, theek hai? Aur eukaryotic cells mein membrane-bounded organelles hote hain. Mitochondria, Golgi bodies, endoplasmic reticulum, vacuole. Achha, sirf ek organelle hai, ribosomes, which is not a membrane-bounded organelle. So that ribosomes are present in prokaryotic cells, see? Ribosomes doesn't have membrane, तो वो prokaryotic cell में भी हैं और eukaryotic में भी हैं. इसीलिए the next point is the ribosomes of prokaryotic cells are smaller in size, while eukaryotic cells ribosomes are larger in size. ये मैंने last lecture में बताया about ribosomes. And the next point is prokaryotic cells are overall smaller in size, while eukaryotic cells are on average 10 times larger than prokaryotic cells. So you should know that ki animal cell hai ya plant cell hai ya fungus hai ya amoeba paramecium euglena hai, they are 10 times larger than a normal bacteria average hai, theek hai? Ye bade hote hain jabki bacteria chote hote hain. And viruses ka agar zikr kiya jaye, चूंकि वायरसेस आर नॉट लिविंग एंड नॉट इवन नॉन लिविंग, तो उनको किसी कैटेगरी में भी नहीं हम पढ़ते. वायरसेस आर इवन मोर स्मॉलर देन बैक्टीरिया, उससे भी छोटे होते हैं. ओके, कीप दिस थिंग इन योर माइंड. द लास्ट पॉइंट ऑफ डिफरेंस इज दैट प्रोकैरियोटिक सेल वॉल इज मेड अप ऑफ पेप्टाइडोग्लाइकन, व्हिच इज अ लार्ज पॉलीमर. पॉलीमर मींस अ लॉन्ग चेन कंपाउंड made up of amino acids and sugars. तो इनकी सेल वॉल किस चीज से बनी हुई है? पेप्टाइडोग्लाइकन और पेप्टिडो, आई थिंक पेप्टाइडोग्लाइकन. एंड यूकैरियोटिक सेल वॉल इज मेड अप ऑफ सेलुलोज एंड लिग्निन इन प्लांट्स, जो कि हम पढ़ चुके हैं. ये आई मीन प्लांट्स में सेल वॉल की ये कॉम्पोजिशन है और फंजाई में सेल वॉल की कॉम्पोजिशन काइटिन है. तो यूकैरियोटिक सेल वॉल इज मेड अप ऑफ डिफरेंट केमिकल्स एंड प्रोकैरियोटिक सेल वॉल इज मेड अप ऑफ डिफरेंट chemicals. So this is all about the difference between prokaryotic and eukaryotic cell. But I must tell you the diagram of prokaryotic cell. So jab bhi ye question aaye, you have to make these diagrams of a bacterial cell and a eukaryotic cell as well. So eukaryotic cell ka representative koi bhi ho sakta hai. You can make a diagram of plant cell or a diagram of an animal cell or a diagram of amoeba paramecium, but plant or animal cell mein se koi si diagram draw kar le. यहाँ पर यू कैन सी आई टोल्ड यू अबाउट न्यूक्लियोइड रीजन, लेट मी टेल यू अबाउट द कैप्सूल एंड सेल वॉल, कि इनकी आउटर बाउंड्री सेल वॉल की है, व्हिच इज मेड अप ऑफ पेप्टाइडोग्लाइकन, एंड देन देयर इज प्लाज्मा मेम्ब्रेन और इट इज फ्लोटिंग, द राइबोसोम्स आर फ्लोटिंग इनसाइड इन अ लिक्विड और साइटोप्लाज्म है, एंड देन देयर इज एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए. इस डीएनए से हटके भी एक डीएनए जिसको प्लाज्मिड बोलते हैं, ठीक है. एंड देन देयर इज सर्टेन स्ट्रक्चर व्हिच इज कॉल्ड एज पिलाए. तो लेकिन देन देयर इज अनदर लोकोमोटरी ऑर्गेनेल, नॉट ऑर्गेनेल आई एम सॉरी, लोकोमोटरी थिंग और ऑर्गन व्हिच इज फ्लैजेलम. इसको फ्लिप करने से राइट एंड लेफ्ट द बैक्टीरिया कैन फ्लोट, बट नॉट एवरी बैक्टीरिया इज गोइंग टू हैव फ्लैजेलम. सीलिया भी हो सकता है. पिलाई इज अनदर स्ट्रक्चर, लेकिन दिस इज वन द लॉन्ग सिंगल विपिंग लाइक विप लाइक अ स्ट्रक्चर इज फ्लैजेलम, राइट. सो ये हो गया. नाउ वी आई विल स्टार्ट अबाउट अनदर ऑर्गेनेल व्हिच इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड इज कॉल्ड एज माइटोकॉन्ड्रिया. माइटोकॉन्ड्रिया इज ऑल्सो कॉल्ड एज पावर हाउस ऑफ द सेल. यहाँ पर मैंने लिखा नहीं है, बट आई एम टेलिंग यू, अगर आपको कहा जाए कि हु इज द पावर हाउस ऑफ अ सेल, इट्स माइटोकॉन्ड्रिया, बिकॉज माइटोकॉन्ड्रिया इज एनर्जी प्रोडक्शन सेंटर. हमारे सेल की एनर्जी माइटोकॉन्ड्रिया बना रहे. एंड ओवरऑल जब आप बॉडी को देखो तो बॉडी में एनर्जी कहाँ से आ रही है? यही माइटोकॉन्ड्रिया. यानी हर सेल में एनर्जी अलग से बन रही है एंड इज कंज्यूम्ड ओवरऑल बाय अस, बाय आवर बॉडी. ओके,
the powerhouse of our whole body can be also mitochondria. But हम cell level की बात करते हैं. Structure and presence of mitochondria. I must tell you, it has two membranes. Outer membrane and inner membrane. As you can see in this diagram, the outer membrane is smooth. ये जो आप देख रहे हैं ना, three dimensionally mitochondria को दिखाया जा रहा है, and actually it's smooth in, ठीक है? While the inner membrane has infoldings or foldings, देखिए, fold हुआ है ये membrane, यहाँ पे भी fold है, ये fold हो रहा है, ठीक है? So inner membrane it has infoldings, and these infoldings are called as क्रिस्टी. बच्चे गलत जगह पर लेबल कर देते हैं. रिमेंबर दिस थिंग, दिस इनफोल्डिंग इज क्रिस्टी. एंड व्हाई इट हैज इनफोल्डिंग, क्यों? दिस इज बिकॉज द क्रिएटर हैज क्रिएटेड इट इन अ वे टू इंक्रीज द सर्फेस एरिया. एक्चुअली जितने भी, इट इज द साइट ऑफ एरोबिक रेस्पिरेशन है. मैं आगे जाकर डिस्कस करती हूँ. What is aerobic respiration? यहाँ पर actually aerobic reactions हो रहे हैं. तो reactions की तादाद को बढ़ाने के लिए surface area बढ़ाया जा रहा है. इसकी मैं example देती हूँ. एक hall में पूरे college को free burgers मिल रहे हैं, और सिर्फ दरवाजे से, only the door and the whole college. वो ज़्यादा आसानी से मिलेंगे burger? या उसी हॉल की तमाम विंडोज पे टीचर्स खड़े हैं, एंड स्टूडेंट्स आर हैव मेड लाइंस आउटसाइड द विंडोज. देर आर 10 विंडोज इन द सेम हॉल, एंड 20 टीचर्स आर स्टैंडिंग गिविंग फ्री बर्गर्स. तो कौन सा इजी एक्सचेंज होगा, पहली वाली सिचुएशन या दूसरी वाली सिचुएशन? पहली वाली सिचुएशन में तो सिर्फ दरवाजे से पूरे कॉलेज का फ्री बर्गर मिल रहे हैं, तो दैट विल बी वेरी डिफिकल्ट. जबकि हमने सरफेस एरिया बढ़ाया काम का, उसी हॉल में 20 टीचर खड़े हो गए हैं, तो काम बहुत आसान हो गया है और सरफेस एरिया है. तो यहाँ पर भी द क्रिएटर अल्लाह हैज क्रिएटेड इनर मेम्ब्रेन विद इनफोल्डिंग्स टू इंक्रीज द सरफेस एरिया ऑफ रिएक्शंस टेकिंग प्लेस ऑन दिस इनर मेम्ब्रेन. कहीं पे भी सरफेस एरिया बढ़ रहा है तो ये एग्जाम्पल याद रखिएगा. Of free burger distribution, you will easily understand कि surface area के बढ़ने से फायदा होगा. अच्छा, उसके अलावा देखें, there is a fluid-like thing inside the inner membrane, which is called as mitochondrial matrix. और उस fluid में ये ribosomes और DNA float कर रहा है. This is mitochondrial DNA and mitochondrial ribosomes. ये different है, मैं end पे बताती हूँ. About this, oh my God, what to do? I'm getting late, and this I cannot cancel the recording. Okay, it's all right. अच्छा, this mitochondria is the site of aerobic respiration. You know, respiration तो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं. In a single equation, where glucose is reacting with oxygen, oh my God, and converts into carbon dioxide and water. Carbon dioxide and water and energy is released. But I must tell you that aerobic respiration is not that easy. There are a series of reactions which we will study in the 7th chapter. In which we have studied glycolysis, Krebs cycle and electron transport chain is the major divisions of aerobic respiration. And for our easy, we have kept three different categories of reactions. जहाँ में ग्लाइकोलिसिस साइटोप्लाज्म में होती है, और क्रब्स साइकिल एंड इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन वो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होते हैं. आई रिपीट, ग्लाइकोलिसिस साइटोप्लाज्म में होती है, सेल के साइटोप्लाज्म में, क्रब्स साइकिल और इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन यहाँ पर हो रही है. तो मेजर एनर्जी प्रोडक्शन जो हो रही है, दैट इज हैपनिंग इन माइटोकॉन्ड्रिया, इनर माइटोकॉन्ड्रियल सर्फेस, ठीक है? तो एनर्जी प्रोडक्शन सेंटर कौन है? माइटोकॉन्ड्रिया. एरोबिक रेस्पिरेशन ऑक्सीजन के साथ हो रही है. यू शुड नो दैट एन एरोबिक रेस्पिरेशन ओनली प्रोड्यूसेस
टू एटीपी। अभी आपको एटीपी का भी नहीं पता, बट आई मस्ट टेल यू एनर्जी इज स्टोर्ड इन द फॉर्म ऑफ एनर्जी पैकेट्स, एनर्जी के पैकेट, उनका नाम है एटीपी। अभी इतना काफी है। तो एनएरोबिक रेस्पिरेशन में 2 ATP बनते हैं, जबकि एरोबिक रेस्पिरेशन विच डिपेंड्स ऑन ऑक्सीजन मेक्स 36 ATPs, 36 एनर्जी पैकेट्स उसी एक ग्लूकोज से। यानी मैं फिर कहती हूँ, एक ग्लूकोज के मॉलिक्यूल से एनएरोबिक रेस्पिरेशन में 2 ATP बन रहे, जबकि वही एक ग्लूकोज एरोबिक रेस्पिरेशन में 36 ATP बना रहा है। तो इतना ह्यूज डिफरेंस है बिटवीन एरोबिक एंड एनएरोबिक रेस्पिरेशन, एंड दैट इज हैपनिंग बिकॉज ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया। सो गर्ल्स, आई एम जस्ट गिविंग यू अ बिट एक्स्ट्रा नॉलेज हियर, लेकिन आगे जाकर तो आपने पढ़ना ही है। तो इसमें जो है आपको पता होना चाहिए कि कितना ह्यूज डिफरेंस है एंड हाउ मच इम्पॉर्टेंट दिस पावर हाउस ऑफ द सेल इज, व्हिच इज माइटोकॉन्ड्रिया। अच्छा, ये पॉइंट हमारी बुक में मेंशन तो है, बट डायग्राम में मेंशन नहीं है। तो काइंडली यू कैन ड्रॉ दिस डीएनए इन द डायग्राम टू। माइटोकॉन्ड्रिया इज सच यूनिक ऑर्गेनेल कि इसका अपना डीएनए और अपनी राइबोसोम्स होती हैं। और ये जो डीएनए और राइबोसोम्स हैं, स्पेशली राइबोसोम्स, ये यूकेरियोटिक राइबोसोम्स के साथ नहीं मिल रही। अच्छा, व्हाट आई मीन इज ये जो माइटोकॉन्ड्रिया है ये यूकेरियोटिक सेल में है ना, प्रोकैरियोट्स में तो होता ही नहीं है। तो इसकी राइबोसोम्स को यूकेरियोटिक की राइबोसोम्स से मैच करना चाहिए, बट ऐसा है नहीं। माइटोकॉन्ड्रिया की राइबोसोम्स रादर बैक्टीरिया की राइबोसोम से मैच कर रही। इसकी वजह से सम बायोलॉजिस्ट थिंक कि इन अर्ली लाइफ पीरियड, इन अ वेरी अर्ली फॉर्म ऑफ लाइफ, इन द बिगिनिंग ऑफ लाइफ, in the beginning of this world, at some evolutionary process and at a certain evolutionary stage, bacteria like organisms entered into the eukaryotic cell and became the part of it. ek theory hai ki bacteria ki tarah ka, kyunki dekho bacteria se kitna mil raha hai, iska dna bhi aur iski ribosomes bhi mil rahi hain, to inhone ye kaha कि बैक्टीरिया की तरह का ऑर्गेनिज्म जो है बिल्कुल अर्ली फॉर्म ऑफ लाइफ में यूकेरियोटिक सेल के अंदर आया और उसी ही का हिस्सा बन गया, जिसे हम आज माइटोकॉन्ड्रिया कहते हैं। लेकिन ये थ्योरी 100% कंफर्म तो नहीं हो सकती ना, क्योंकि इनफ एविडेंस हमारे पास नहीं होता। बट आप खुद भी देखें कि इसकी सिमिलैरिटी बैक्टीरिया से कितनी ज्यादा है। तो हमें तो बड़ा फायदा हुआ इस बैक्टीरिया का, अगर ये था भी तो। आपने लिखना नहीं है कि ये बैक्टीरिया था, इट्स अ proposition, it's a kind of a theory which biologists say that it resembles with bacteria, okay? It is not a bacteria now, it is mitochondria and it is powerhouse of the cell. It should be clear, girls. Aksar chote bache confuse kar dete hain, and everyone apart from girls. Chale, this is about the major thing of bacteria. So this is all about bacteria. Now let's move to another organelle, plastids. Achha, plastids are also membrane bounded organelles. They are eukaryotic organelles. Or this membrane is double membrane and it can be different in different thing. Achha, plastids are eukaryotic and there are 3 types of plastids: chloroplast, chromoplast and leucoplast. क्लोरोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट एंड ल्यूकोप्लास्ट, ठीक है? तो दिस प्लास्टिड्स आर अकरिंग ओनली इन प्लांट सेल्स एंड फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्ट, बट नॉट इन एनिमल सेल। आई रिपीट, प्लांट्स में होते हैं। फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्ट मीन्स एलजी। किंगडम प्रोटिस्टा में हम बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स पढ़ेंगे, उसमें हमने कुछ लोग पढ़ चुके हैं, उसमें हम एलजी पढ़ेंगे कि एलजी भी फोटोसिंथेटिक होते हैं, एलजी भी फोटोसिंथेसिस करते हैं। तो एलजी में भी प्लास्टिड्स होते हैं और प्लांट्स में भी होते हैं, लेकिन एनिमल्स में प्लास्टिड्स नहीं होते। यहाँ पर एक और बात मैं कह दूँ कि बैक्टीरिया भी एक है जिसमें फोटोसिंथेसिस होती है, उस बैक्टीरिया को कहते हैं साइनोबैक्टीरिया।
जो कि फोटोसिंथेटिक है, बट साइनोबैक्टीरिया में प्लास्टिड्स नहीं है, रिमेंबर, क्योंकि बैक्टीरिया डजंट हैव ऑर्गेनिल्स, बट साइनोबैक्टीरिया इज ऑल्सो फोटोसिंथेटिक, ये याद रखिएगा, बट उसमें प्लास्टिड्स नहीं होते, बट प्लांट्स में प्लास्टिड्स होते हैं और एलजी में प्लास्टिड्स होते हैं, विच इज द फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्ट, ठीक है, बाकी एनिमल्स में, फंजाई में और रेस्ट ऑफ ऑर्गेनिजम्स आर नॉट फोटोसिंथेटिक, तो ये याद रखना है, बैक्टीरिया एक साइनोबैक्टीरिया फोटोसिंथेटिक है, प्लास्टिड प्लांट सेल्स हैं, एलजी है, लेकिन बैक्टीरिया में प्लास्टिड्स नहीं है, बैक्टीरिया में क्लोरोप्लास्ट नहीं है. ओके, नाउ कमिंग बैक टू क्लोरोप्लास्ट, ओके मुझे स्टार्ट करना है. क्लोरोप्लास्ट इज एन ऑर्गेनेल व्हिच इज आल्सो डिराइव्ड फ्रॉम ग्रीक वर्ड क्लोरोस, क्लोरोस मींस ग्रीन एंड प्लास्टिड मींस द वन हु फॉर्म्स. ओह माय गॉड, मैंने ये गलती कर दी, वो बाद में बताऊंगी. ओके, यहाँ पर अगर आप इस डायग्राम में देखें, इट्स अ प्लांट सेल विच इज शोइंग लॉट्स ऑफ क्लोरोप्लास्ट इन इट, इट्स अ हेक्सागोनल सेल, सो विच आई अज्यूम इज अ अनियन सेल, ठीक है, तो कहीं, लेकिन कहीं ना कहीं लीफ में है, तो जहाँ पर क्लोरोप्लास्ट मौजूद हैं, ठीक है, वेयर यू कैन सी सो मैनी क्लोरोप्लास्ट इन ईच सेल एंड इट लुक्स सो ब्यूटिफुल. Now I must tell you that chloroplast is also a double membrane bounded organelle. Outer membrane is and inner membrane, dono hi smooth hai. Lekin inner membrane gave rise to thylakoids and the stack of thylakoids is called as granum. Chalein, is diagram se padhte hain. Ki outer membrane smooth hai aur inner membrane bhi smooth hai. Aur there is intermembrane space. यानी दो मेम्ब्रेन के दरमियान में स्पेस है, लेकिन बात यह हो रही है कि इनर मेम्ब्रेन से ये सैक लाइक स्ट्रक्चर्स ओरिजिनेट कर रहे हैं. दिस इनर मेम्ब्रेन इज गिविंग राइज टू दीज सैक लाइक स्ट्रक्चर्स, इस मेम्ब्रेन से निकल निकल के आ रहे हैं, और दिस वन सैक इज कॉल्ड एज थैलाकॉइड हियर, और एक थैलाकॉइड के ऊपर दूसरा थैलाकॉइड, तीसरा थैलाकॉइड, जैसे देखें 1, 2, 3, 4, 5, दिस स्टैक ऑफ थैलाकॉइड, जो गठड़ी है, क्या कहेंगे स्टैक को उर्दू में, बस आप समझ जाएं कि एक के ऊपर दूसरा थैलाकॉइड है, तो इस स्टैक को कहते हैं ग्रैनम, सही, और बहुत सारे ग्रैनम टुगेदर इज कॉल्ड एज ग्रैना, ग्रैनम इज सिंगुलर, ग्रैना इज प्लूरल, एंड दीज ग्रैना are connected with a thing which is called as lamella. There is a connection between these grana's. And all these grana's are floating in a liquid called as stroma. And there are starch granules in the chloroplast. Aapki book mein mention nahi hai, but you should know that these extra structures, ki starch granule hota hai, obviously it is going to store starch. Ribosomes are floating. Yes, girls. And yes, everyone, chloroplast also have its own DNA and ribosomes. Chloroplast ka bhi DNA aur ribosomes hain, just like mitochondria. These two organelles are the one which have their own DNA and their own ribosomes. And there's a plastoglobule as well. Theek hai? These are floating inside the chloroplast. I told you about granum and I told you about thylakoid. I told you about their DNA. I haven't told you about chlorophyll. Achha, the chlorophyll, you might have heard this pigment. It's green in color. This pigment is present in thylakoid. So this is actually the pigment chlorophyll, which is the cause of photosynthesis. I repeat, chlorophyll is present in thylakoid and is the reason of photosynthesis. And it's green in color. This pigment is giving green color to plants, to leaves, and anything, any area which is green in color, it is because of the pigment chlorophyll. So, this is all about chloroplast. So easy to understand. Now let's talk about another plastid, which is chromoplast. यहाँ पर मेरे से गलती हो गई कि मैंने chromo में green लिखा है. It's I'm sure chromo means colorful thing and plastid means the one who forms.
So the it's a Greek word which means colorful compounds, colorful plastids, right? Like if we look at this diagram, these cells are from red pepper, and it is this image is taken on electron microscope on 400 magnification. Okay, we can see these chromoplasts inside a cell. Can you see the red chromoplasts? They are giving red color to the red bell pepper. How beautiful. So these chromoplasts are the one which are giving color to different parts of plants. Sometimes flowers keep petals, and sometimes like red bell pepper, green bell pepper mein to chlorophyll hoga. In yellow bell pepper bhi hoti hai, or different orangish kind of bell peppers hote hain. Fruits ke jo different colors hain, like apple and strawberries and all these different fruits and petals have different colors because of these chromoplasts. Theek hai? So it is the main purpose is to attract insects and dispersal of fruit. And this bright color is to attract us. अच्छा हम अट्रैक्ट होते हैं ना विद दिस कलरफुल फ्रूट्स कि हम इनको खाएं. तो अब जब इंसान खाएंगे या एनिमल्स खाएंगे तो उसके अंदर सीड्स भी होते हैं. तो दीज सीड्स आर डिस्पर्स्ड. जहाँ जहाँ सीड गिरेगा वहाँ वहाँ ज़मीन में पौधा उग जाएगा. डिस्पर्सल ऑफ फ्रूट हो रहा है. इसी तरह से डिस्पर्सल ऑफ पोलन ग्रेन्स भी है. यू मस्ट हैव स्टडीड पॉलिनेशन इन अर्ली क्लासेस के पॉलिनेशन self pollination and cross pollination. Pollination is a process in which pollen grains are dispersed or pollen grains ke andar sperm hota hai jo ke uski detail mein hum nahi jaate. Aap 10th class mein padhenge to pollen grains jaate hain jahan jahan flowers jahan jahan jaakar girte hain wahan wahan fertilization hogi aur zygote banega aur ek naya flower ban sakta hai aur naya plant ban sakta hai. Sahi. तो बेसिकली ये इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट करेगा. इंसेक्ट्स आर अट्रैक्टिव टूवर्ड्स कलरफुल फ्लावर्स टू कलेक्ट नेक्टर. जब वो नेक्टर कलेक्ट करने आते हैं तो पोलन ग्रेन भी अटैच हो जाते हैं. तो दीज कलर्स आर अट्रैक्टिंग इंसेक्ट्स एंड अट्रैक्टिंग एनिमल्स फॉर डिस्पर्सल ऑफ पोलन ग्रेन एंड डिस्पर्सल ऑफ सीड्स. सही है. तो आई मस्ट गो इन टू द डिटेल ऑफ क्रोमोप्लास्ट. ये देखें क्लोरोक्रोमोप्लास्ट की डायग्राम है इन डिटेल. इट इज अ बिट डिफरेंट फ्रॉम क्लोरोप्लास्ट क्योंकि यहाँ पर हैं जी थैलाकॉइड के रिमेन्स. दीज आर थैलाकॉइड रिमेन्स. दीज आर मेम्ब्रेनस सैक्स एंड दिस इज आल्सो थिंग्स आर फ्लोटिंग इन स्ट्रोमा. दिस इज स्ट्रोम्यूल. दीज आर राइबोसोम्स एंड दीज आर कैरेटिनॉइड्स एंड दिस आर क्रिस्टलॉइड कैरेटिनॉइड स्ट्रक्चर्स. हमें इनकी डिटेल में नहीं जाना. क्रोमोप्लास्ट ऑल्सो हैव सर्कुलर डीएनए. तो दिस इज द डिटेल ऑफ क्रोमोप्लास्ट. वी कैन मेक दिस डायग्राम. इट्स नॉट मेंशन इन आवर कोर्स बट यू कैन मेक. तो आज के लेक्चर का ये फायदा हो गया कि मैंने खुद आपको सर्च करके दे दी. बट अदरवाइज द ईजिएस्ट वे टू सर्च डायग्राम इज ऑन गूगल इमेजेस. और आप आराम से डायग्राम्स को इम्प्रूव कर सकते हैं, लेबलिंग्स को इम्प्रूव कर सकते हैं. एंड इफ यू वॉन्ट टू सर्च फॉर द गुड वीडियोज then YouTube is the best platform to find out perfect videos for the topic to understand or videos dekhne ke liye or any scientific videos. Theek hai. Now let's talk about leucoplasts. It's a third kind of plastid which is colorless. Theek hai. Is tarah se this is also the diagram of a leucoplast. You can see colorless plastids. They are basically to store food. They store starch, proteins or lipids. Theek hai. स्टार्च के हो सकते हैं कोई साइड, कोई प्रोटीन, कोई लिपिड स्टोर कर रहा हो. दे आर स्टोरिंग फूड फॉर प्लांट सेल्स एंड मेनली ल्यूकोप्लास्ट आर फाउंड इन रूट्स. ठीक है ना. कलरलेस होते हैं, रूट्स में होंगे. अंडरग्राउंड स्टोरेज ऑफ फूड और फ्रूट कलरलेस फ्रूट्स होंगे तो वहां पे भी ल्यूकोप्लास्ट हो सकता है. बट इट डिपेंड्स. ठीक है. तो दे आर प्रेजेंट इन प्लांट सेल्स फॉर स्टोरिंग फ्रूट. So I told you about chromoplast, chloroplast, chromoplast and leucoplast. So this is all about today's lecture,
And I also told you about this difference between prokaryotic and eukaryotic cell. You can cover this topic in this way in exams and make the diagram too of a bacterial cell and of a eukaryotic cell, any either plant cell or animal cell. Okay? So this is all about today's lecture. I hope you understand, and you can ask me any question in the comments and even on WhatsApp. Kindly like the video if you and subscribe to my channel. Allah Hafiz, if you like. Allah Hafiz.